I think all thanks to Jannat herself and Rohan for making the video look so beautiful. All this planning, which we have been a lot of effort. It's been just shot 15 days back, and in fact, we even editing on the spot. Not even 15 days, you know, usse bhi kam. And when we first time we decided, we were all talking about, you know, Jannat's going to be singing, so everybody was like, Jannat gaati bhi hai, ye kab se hone lagi? Mujhe bhi aise laga, main gaati bhi hu. Yeah, so on our first recording itself, you know, we actually discovered that Jannat is actually a very good singer. So this is just the first song, and I pray that, you know, ye chalte hi jaye, chalte hi back to back as a singer bhi Jannat gaane karte rahe. And it's very proud moment for Zee Music Company and me, United by Flag, that we are doing Jannat's debut song as a singer. Aur wo bhi unki unke 18th birthday pe. 18th birthday hamesha ek special birthday hota hai, and is birthday pe, most awaited birthday pe, unka ek debut single kar rahe hain. And again, once again, Zee and we are worked again with Rohan. This is the third video. So getting Rohan and Jannat together, you know, it's like magic on screen. I hope aap sabko bahut pasand bhi aaya hoga. To isme bahut sara hard work hai, and Jannat herself has also put a lot of efforts. Where we had practice on singing, where the studio sessions were there, and finally we are aapke saamne. Where is super confused? Couldn't understand any notes, nothing. No. She's a darling, she's really worked hard for it, and we have all have, we all see today, both men and women. Being a singer, how different or how easy or how difficult it was to put this all together, or just aapne bhi kaha nervousness thi, excitement thi, bahut sari expectations I'm sure sab ko hai aapse as a singer also. So tell us about your experience. I was very nervous, main bahut early tak main abhi bhi nervous hi hu matlab. Aur jahan tak ki gaane ki baat hai, main to bahut shy hu, main gaana nahi ga pati. आई रिमेम्बर जब सर ने हमको ये गाना बताया, सुनाया था घर पे आके कि ये एक अच्छा गाना है, तो उन्होंने मुझे बोला, तो मुझे तुम्हारी स्केल देखनी है कि कैसे गा सकते हो, तो एक लाइन तो गा दो, एक लाइन तो गा दो. वो एक लाइन मैंने नहीं गाई, बिकॉज मुझे इतनी शर्म आ रही थी गाने में. और फिर मैं फर्स्ट रिकॉर्डिंग ले गई, एंड आई वाज ऑलमोस्ट शिवरिंग, एंड एसी ऑफ कर दो, ठंड लग रही है, होगा सर कैसे कर दो, क्या मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था. बट थैंक्स टू हिम, थैंक्स टू डैडी इतना सपोर्ट करने के लिए, और मुझे बताने के लिए कि नहीं हो जाएगा, और हो गया, और आई होप अब अच्छा लग रहा होगा. I think Zubair Ji, Jannat's dad, has been really a big pillar for the song. The way he motivated all of us, Roz, ye karna hai. Right to the shoot, he was so supportive. We at least shot for, I think, 15 hours the first day. So that was a big thing, and he's been right after us and supporting us. Nahi, Jannat, do it, Ram Ji, do it. And thank you so much for the show. तीसरा गाना था, और इतना ट्रस्ट करते हैं मुझे, कुछ बार अच्छा लगता है, और जब भी मुझे बुलाते हैं मैं ऑलरेडी एक्साइटेड हो जाता हूँ. और इस बार तो कुछ डिफरेंट था, चलना गाना गाने के लिए पहले मुझे लगा था अनश्योर कि मतलब मैंने राम जी कर लेंगे, बट सी इज शी स्किल्ड एंड शी इज स्किल्ड एंड राइट फ्यूचर नाउ एज अ सिंगर आल्सो, आई एम सो हैप्पी फॉर हर. और डेफिनेटली आगे बहुत अच्छा ये गाने और गाएगा. ये जो गाना है इश्क फर्जी, यूथ को बहुत क्वालिटी, काफ़ी लोग यूथ से रिलेट कर पा रहे हैं, क्योंकि हार्ट ब्रेक्स और ब्रेकअप लाइफ की लाइफ में होते हैं. लेकिन वही उन्होंने जो कॉन्सेप्ट चुना जो कि मेरे आगे की बहुत दिन है आज के और वही टेंट कर रहेगा इससे बहुत ज़्यादा हम क्या बात करें. सर थोड़ा सा एक लाइन तो सुनना ही चाहिए मेरे और राम सर के साथ, है ना? चिड़ियों की बैकिंग दे रहा हूँ मुझे ही नहीं मिलता, कौन था जा रहा है तो जा है तेरी फरसी.
किशन बापरे, मैंने तो कुछ सोचा ही नहीं, मैं ये करूँगी वो करूँगी, मैंने ऐसा कुछ और ये करूँगी तो बिल्कुल भी नहीं सोचा था मैंने कि मेरी एटीन बर्थडे पर मेरा सिंगिंग में भी होगा और ये सब कुछ प्लानिंग में मेरा कोई हाथ नहीं है, मुझे तो बस यू नो ऐसे पेश कर दिया और मैंने उसमें एग्जीक्यूट किया, बट पूरी प्लानिंग और सब कुछ डैड का था और डैडी ने सोचा और फिर राम जी और डैड ने मुझे सही प्लानिंग करी, गाना डिसाइड किया, मुझे तो बस दे दिया गया कि ये गाना है आपको, ये गाना है प्रैक्टिस करके, और मैंने वो कर दिया। सो आई एम सो ग्रेटफुल कि मुझे इतनी अच्छी कुछ सोचने का टाइम नहीं मिला एक्चुअली, बट आई थिंक इससे बेटर गिफ्ट मुझे अपनी 18th बर्थडे पर नहीं मिल सकता। तो इसको ना मुझे हमेशा से आदत थी कि जब भी घर में भी ऐसे फंक्शंस होते थे तो लाइव म्यूजिक अक्सर यू नो गाने लगते हैं लोग, लेकिन मैं तो इतनी शायद कि मैं तो अंताक्षरी भी नहीं खेलती, तो हमेशा मम्मी डैडी को पता था कि मेरी आवाज़ अच्छी है तो मुझे बोलते थे जन्ना तुम भी गा लो, थोड़ा सा गा लो थोड़ा सा गा लो, और मैं कभी नहीं गाती थी। तो जब डैडी ने बोला ना कि तुमको गाना है और एल्बम करेंगे, तो मैं उसको ऐसी ले रही थी कि तुम मुझे हर रोज़ बोलते हैं सबके सामने गा लो, ये खास है मतलब टेकिंग इट लाइटली, बट देन बाद में मुझे समझ आया नहीं मुझे तो सच में गाना पड़ेगा, वो भी माइक के सामने गाना पड़ेगा। तो बस प्रैक्टिस की प्रैक्टिस को पूछो इन्होंने Thank you.